हाय फ्रेंड्स, आप सभी को नमस्कार। मैं डॉक्टर अभिषेक पालीवाल आज आपको आपकी खांसी से रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा। मैंने देखा है इस बदलते मौसम पे पेशेंट लोगों की अधिकतर कंप्लेन आ रही थी, जिसके अधिकतर पेशेंट लोगों की कंप्लेन ये थी कि उनकी खांसी का ट्रीटमेंट करने के बाद भी वो ठीक नहीं हो पा रही है। तो शायद वो कोविड की खांसी तो नहीं है या जनरली बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो। तो इन सभी खांसी के कोविड हो या नॉन कोविड खांसी है, इसके क्लियर करते हुए कुछ मेडिसिनों के बारे में आपको नॉलेज दूंगा, जिस मेडिसिन एंड सिरप को आप यूज़ करके अपनी खांसी का 100% ट्रीटमेंट कर पाओगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसके लिए मैं सबसे पहले एक सिरप को लेना चाहता हूँ जो कप स्टिल सिरप है। जी हाँ जी, ये सिरप है जिसमें डेक्सोमेरोफेन, डिहाइड्रोक्लोराइड एंड ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड नाम से ड्रग है, जो एक अच्छा खासा एंटी एलर्जेटिक ड्रग एंड स्टेरॉइड होता है, जिसका यूज़ करके आप अपनी कैसी भी खांसी हो उसे आप कंट्रोल कर सकते हो। इस सिरप का जो डोज है वो 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देने का होता है, जिसे आप 4 दिन तक देने पर इससे अच्छा खासा कवर हो जाएगी आपकी खांसी। एंड इसके साथ साथ एक सिरप और आती है जिसे मैं अपनी प्रैक्टिस में हमेशा यूज़ करता हूँ, जो एबॉट फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाया गया चुप सिरप है। उसमें जो ड्रग है इस सिरप है। इस सिरप को आप यूज़ करके इसका भी सेम 10 ml 3 टाइम लेना है आपको। इसका आप लेकर आप अपनी खांसी को कंट्रोल में, अच्छी खांसी कंट्रोल में कर सकते हो। एंड इसके साथ कुछ मेडिसिनें भी प्रेस्क्राइब करता हूँ। जिस मेडिसिन में केवमोक्स नाम से जो आती है एबॉट कंपनी की, यस, केवमोक्स 625 mg की टेबलेट जो आती है, ये आपको सुबह शाम लेना है। बट ये टेबलेट 18 साल से ऊपर वयस्क लोगों को ही लेना है। बाकी इनसे कम लोगों को अपने डॉक्टर से परामर्श करने के बाद इस टेबलेट को यूज़ करें, क्योंकि डॉक्टर ही आपको बता पाएंगे कि इस टेबलेट का डोज बॉडी वेट के अकॉर्डिंग ही दिया जाता है। बिना डॉक्टर से परामर्श किए आप लोगे तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी आपको हो सकते हैं। एंड इसके साथ एक एल्केम कंपनी द्वारा एलिस्ट टेबलेट बनाई जाती है, जो लिवोसिट्राजिन डिहाइड्रोक्लोराइड नाम से होती है। इस टेबलेट को भी आप पर डे एक लेना पड़ेगा आपको 4 डे पर। एंड इसके साथ डेथनासोल नाम से टेबलेट आती है, जो नॉर्मल मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगी। इस टेबलेट का आप यूज़ करके अपनी खांसी का कंट्रोल कर सकते हो। एंड फ्रेंड्स, कोरोना के चलते हुए आपको प्रिकॉशन का भी ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि मौसम का चेंज के साथ साथ इन्फेक्शन इतना ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके कारण पेशेंट को एक सर्दी खांसी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा ही हो रही है। कुछ पेशेंटों को तो एडमिट होना पड़ रहा है। इसलिए प्लीज़ अपनी सेफ्टी रखें, मास्क का यूज़ करें, जिससे आपको ये प्रॉब्लम ना हो पाए। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच, बाय बाय।